ये क्रॉस करता है, पेच लगाए। वाह जी, क्या बात है उसका। होल्ड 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 बाबा। वो पढ़ो ए आए आए। शिराज और जंजेब भाई का पेच, शिराज भाई की पतंग नीचे वाली है, ये क्रॉस कर गए। वाह जी, जबरदस्त, शिराज भाई ने काटी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू कतर काइट क्लब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम बहुत दिनों बाद ग्राउंड आए हैं, तो फुल डे गेम है और पतंगे उड़ी है। मैं आपको पतंगे दिखाता हूँ, तो आइए। चलिए जी, फर्स्ट पैच कैप्टन खालिद ऊपर से आ रहे हैं, नीचे का जो है वो जासिम भाई का है। ओहो हो, ये क्रॉस कर गए, पैच लगा है। ये कट गया जासिम भाई का, गुड पैच। What is? ओके। यही होना है। डीपी मारदा डीपी। ओ तेरी। ओ डीपी मारदा। पतंग नहीं चल रहा, तंग कर। इधर ही तबियत है इधर। ये ये बर्फी नई डोरा चेकर है माशाल्लाह। सेट करनी है अल्फी लाके। ये देखिए। हाँ जी कैप्टन खालिद, क्या हाल है? क्या हाल चाल है? ठीक हो बिलाल? आप ठीक ठाक, खैरियत से? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी रही ईद की छुट्टियां आपकी? बस जबरदस्त, अच्छी रही? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी रही बिल्कुल। अभी यार अब आ तो गए हैं, हवा कुछ शुरू में अच्छी थी, सही। लेकिन अभी कम होके बैठ गए थे, अब दोबारा चली है। हाँ, अभी उड़ाते हैं इंशाल्लाह। कौन सी पतंग उड़ाओ? यो कितनी गिट्टी? मैं सोच रहा हूँ कि 6.5 की उड़ाता हूँ। 6.5। हवा थोड़ी कम है। चलिए जी इंशाल्लाह। 6.5 की उड़ाते हैं और फिर देखते हैं क्या होता है। अल्लाह करे हवा चलती है, इंशाल्लाह। हवा चलेगी तो इंशाल्लाह फिर कहीं हो जाएगा। ब्लैक सूट। हाँ जी बिल्कुल इंशाल्लाह। चलो जी। ये चीज जबरदस्त। चाचा की वीडियो बनाई थी आगे तक। अंदर जाओ की वीडियो। ये क्या कर रहे हैं? चाचा देखिए। आमिर भाई का पैच आ चुका है, ये क्रॉस कर गए। वाह ये! बाबा चलो जी, खालिद भाई ब्लैक सूट उड़ाते हुए माशाल्लाह। ये क्रॉस कर गए। ओहो हो जबरदस्त, ये कर दी कैप्टन खालिद की, कट गई। बहुत अच्छा पैच हुआ है। कैप्टन खालिद ने दूसरी पतंग निकाल दी। ना करो यार, ये भी दूसरी उड़ाते हैं। चले इंशाल्लाह। ये जासिम भाई का पैच है, नीचे वाली पतंग जो है वो जासिम भाई की है, ऊपर वाली आमिर भाई की है। ओहो जबरदस्त, वाह जी, जबरदस्त जबरदस्त। ओ ये
पेच लगा है, ये कट गया। साहिल भाई के पतंग कट गई। ये ओह ये क्रॉस कर गए, पेच लगा है। डंडी लाना है ताई बड़ी थले खड़ेगा फिर फूटेगी डंडी लाना है हम देख दूसरी बार लगता है क्रॉस होंगे। ओह ये क्रॉस कर गए, वाह जी जबरदस्त। वाह जी गुड पेच बाय कैप्टन खालिद। राहिल भाई ने पतंग उड़ा रहे, कुलर ब्लैक कुलर। यार सिंगल फाड़ना यार हाँ जी जासेब भाई कितने की टीम माशाल्लाह? 6.5 जबरदस्त। इंशाल्लाह इसको कुछ देखते हैं, इसके साथ कोई काटेंगे। पहली दफा उड़ाने लगा, ये बहुत हैवी की सब्जी खाएंगे। सही माशाल्लाह। जासेब भाई का नया पतंग चेक करें, फर्स्ट फ्लाइट माशाल्लाह। वकार भाई की शुरू पतंग 30 सेट कर रहे हैं, ये देखिए पतंग सेट करके दोबारा उड़ाएंगे। ये बाबा भाई ने उड़ाई है, ये देखे शिराज और जाजेब भाई का पेज। शिराज भाई की पतंग नीचे वाली है, ये क्रॉस कर गए। वाह जी जबरदस्त, शिराज भाई ने काटी। चलो जी शिराज भाई और आमिर भाई का पैच है, शिराज भाई की पतंग नीचे वाली है। ये क्रॉस कर गए, जबरदस्त पेच लगा है, ये कट गया। आमिर भाई का जबरदस्त पेच भाई शिराज भाई। पापा ने उड़ाई है कुप, 2 पास 5.5 की थी, चेक करे इसी कड़ी है माशाल्लाह जबरदस्त। बाबर भाई कुप निकाल दिया? हाँ जी कुछ निकाल दिया माशाल्लाह। बाबर भाई का कुप चेक करे, ये वकार भाई और कैप्टन खालिद का पैच है। वकार भाई की पतंग नीचे वाली है, ये क्रॉस कर गए। वाह जी जबरदस्त पैच, A1 पैच। आगे जाते ये क्रॉस कर गए, ये कट गया जैसे भाई का गुड पैच। भाई टीपी निकल गया उसका। होल्ड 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 बाबा। नेक्स्ट पेज आ चुका है गाइस, ये देखें ये क्रॉस करता है, पेच लगा है। वाह जी जबरदस्त पेच। गाइस हवा बहुत और हो चुकी है, देखे ये पतंग और दूसरा पतंग, दोनों पतंग खराब हो चुके हैं। ये देखे हवा बहुत और हो चुकी है। वकात भाई ने ये उड़ाई, देखे बहुत जबरदस्त है माशाल्लाह। वकार कहाँ गया? मेरी चलती पड़ी। ये देखे बहुत खूबसूरत पतंग है माशाल्लाह, फर्स्ट फ्लाइट हो रही है इसकी।
ये क्रॉस कर गए, पैच लगाए, वाह जी ज़बरदस्त पैच बाबर भाई, ज़बरदस्त पैच। वकार भाई ने पर्पल सूट उड़ा है, ये देखिए। चले गाइज, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। गेम तो फुल डे था, लेकिन कभी हवा तेज़, कभी कम, कभी तेज़, अभी फिर कम हो चुकी है और गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। तो टीम मेंबर भी चले गए देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।